Hello and welcome to Techno for you. So finally बोट स्टोन 650 के साथ कंपेयर करने जा रहा हूँ बोट स्टोन ग्रेनेड एक्सेल। दोनों का ही आउटपुट 10 वोट है, दोनों में ही 2 स्पीकर दिए गए हैं। साउंड की अगर बात करेंगे तो बोट स्टोन 650 में HD इमर्सिव साउंड फीचर है, लेकिन बोट स्टोन ग्रेनेड एक्सेल में है बूम्बास्टिक बीट्स फीचर। सो दोनों का साउंड थोड़ा बहुत अलग रहेगा। फुल रिव्यू मैं एक दिन एक्सेल को यूज़ करने के बाद करूँगा। उससे पहले ये एक साउंड कंपैरिजन यहाँ पे मैं करने जा रहा हूँ। सो स्टार्ट करते हैं बोट स्टोन 650 के साथ। Maximum volume. सो दोनों का साउंड आप सुन चुके हैं। आपको अभी कमेंट करना है कि आपको कौन सा साउंड सबसे अच्छा लगा है, सबसे पसंद आया है। फुल कंपैरिजन तो मैं करूंगा ही, वहां पे मैं आपको बता दूंगा कि मुझे कौन सा साउंड अच्छा लगा है या फिर आपके लिए कौन से स्पीकर का साउंड सबसे अच्छा रहेगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो पे। टिल देन थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। Minimum volume.